लोगो लगा हुआ है, देखिए टोयोटा। वेलकम व्यूअर्स पंजाब व्हील्स। बाकट हमने अपना स्टार्ट कर लिया है दूसरी बैटरी लगा के। यहाँ से उसको तारें दूसरी साइड पे लगाई थी हमने, तो अब इसको हम बाहर लेके जाएंगे। स्टार्ट कर लिया, तो पानी तो हमने चेक नहीं किया, पहले स्टार्ट कर लिया। तो अभी स्टार्टिंग में पानी डालते हैं इसके अंदर। माशाल्लाह आज काफ़ी दिनों बाद इसको सलफ लगाया, न्यू बैटरी लगाई थी हमने साइड पे दूसरे ट्रैक्टर की। गेट खोला, गेट चल, गेट खोल, चल चल चल। बाकट आज हमने अपना स्टार्ट करके बाहर निकाल रहे हैं। सबसे पहले एक दूसरे राइड को धक्का लगाना, जाके वो लगाते हैं, तभी यहाँ से गेट ओपन हो जाएगा। चले समरी से तो व्यूअर हमने गेट से बाहर ही निकाल लिया। तो अभी लेके जा रहे हैं बैक साइड पे, दूसरी साइड। अभी स्टार्ट करने लगे हैं जी टैंकर बेडफोर्ड। आई प्रेशर कार जिनका माने सी, इसका प्रेशर काम नहीं करेगा, ठुकेगा अभी इसके पीछे। लंबा टोटल लेके, हाँ। सिलेंसर भी खोल दिया इसका, सिलेंसर भी खोल दिया, ओए सब कुछ खोल कर रख दिया है। तो ये है टैंकर, इसको भी हम खींचने लगे यहाँ से। टोचन दिखा दो, खड्डे में जा गिरेगी, नीचे है, नीचे जा गिरेगी। नहीं है, ब्रेक नहीं है टैंकर की, कोई ब्रेक नहीं है इसकी। ओ ड्राइवर दिखा दो, तू क्या कर रहा है? यार अब टैंकर स्टार्ट करने लगे हैं। जो स्टार्ट होने के बाद उसका प्रेशर बनता है, लेकिन हम उसको धक्के से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मसला बनेगा, इशू बनेगा। देखना ब्रेकें इसकी काम नहीं करेंगी। जब स्टार्ट होगा इसकी ब्रेकें बनेगी ना, हाँ ऐसे कैसे ये रुकेगा? ऐसे तो ये मुंह की खाई में जाके गिरेगा। अभी इसको खींचने वाले हैं हम। हाँ। जो बेडफोर्ड का था, हम इसको लगा रहे हैं ट्रैक्टर को, MF 385 को। टोयोटा का लोगो लगा हुआ है, देखिए टोयोटा। ये सिलेंसर पड़ा हुआ है जो हमने ट्रैक्टर को चेक किया था, लेकिन है इस गाड़ी का।
तो अभी हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। ये बैटरी उधर से नहीं, चलो वाह bak tak aksir juga sih aksir यूर स्टार्ट हो गया, ये रुका तो नहीं है, देखते करते क्या है ये। चलो सलाम सलाम मेरी सलाम मेरे सलाम लगा के देखते हैं अभी भी। और दूसरा ये पुराना सलाम का ये पड़ा है। शबाश सलाम सर मेरी अभी भी हम इसको सलेंसर लगाने वाले हैं दूसरा टवेटा वाला। जाओ रेसना नहीं वाह चलो हाँ फिर चलो ये देखिए इसका साउंड कैसा, कितना प्यारा साउंड है, सिलेंडर की वजह से खराब हो रहा है। तो व्यूअर ये देखिए इसका सिलेंसर अभी वेल्ड नहीं करवाया, ऐसे रख के देखा है और इसको लगाया था हमने, तो माशाल्लाह दोनों का साउंड ज़बरदस्त था। किमें साउंड कैसा था? अच्छा, तो वेल्डिंग नहीं हुआ इसलिए साउंड का थोड़ा इशू आ रहा है। तो अभी जब इसको वेल्ड करवाएंगे तो तब आपको साउंड चेक करवाएंगे। तो आज की वीडियो उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भागड़ हमने इधर खड़ा कर दिया है, ये देखें काफ़ी ज़बरदस्त व्यू है माशाल्लाह हमारे घर के सामने देखें। तो ये इधर से ज़्यादा खड़ा कर दिया, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।